बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैलाब के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अब लसबिला वेलफेयर ट्रस्ट की जानब से घरों की तामीर का सिलसिला भी शुरू किया है आप दोस्तों के ताउन से। तो मेरी आप सबसे यही रिक्वेस्ट है कि आप इस काम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लें और भरपूर ताउन करें। आप अपने छोटे से एहतियात जो ना इस इदारे को दें ताकि ये घरों की जो तामीर का एक सिलसिला चल रहा है वो अल्हम्दुलिल्लाह चलता रहे और ये कि हम आहिस्ता आहिस्ता इस चीज़ को जो ना मज़ीद बेहतर करते जाएँ और ज़्यादा से ज़्यादा घरों की तामीर कर सकें। बहुत बहुत शुक्रिया।